हेलो दोस्तों, मैं अनवर चाबी वाला आज आपके सामने एक वीडियो लेकर आए हैं। ये होंडा सिटी का लॉक है। इसकी चाबी नहीं है, इसकी चाबी बनाना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसको, पहले आपको दिखाएंगे कि इसको खोलते कैसे हैं। सही है। उसके बाद फिर आगे स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे कि कैसे इसकी चाबी बनाते हैं। चाबी बिल्कुल नहीं है, चाबी कैसे बनाते हैं, कैसे खोलते हैं, कैसे इसकी पिन निकालते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसको निकाल लेंगे, ये सब डिस्टर्ब करेगा। दोस्तों हमको इसका बैरियर निकालने के लिए सबसे पहले हमको ये पिन निकालना पड़ेगा। दोस्तों ये हमारी पिन निकल गई है।
ये जैसे ही पिन आपकी निकलेगी वैसे ही ये बैरियल बाहर आ जाएगा। तो देख सकते हैं हमारी ये पिन निकल गई है, बैरियल भी हमारा बाहर आ गया है। अब दोस्तों इसको हम चाबी बनाएंगे, नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे इसको पूरा ओपन करके चाबी किस तरह इसकी बनाते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।